आज मैं आप लोग को एक ऐसा फ़ॉर्मूला बताऊँगा, ताकि आपको लीवर में भी काम करेगी, डाइजेशन में भी काम करेगी और कफ़ में भी फ़ायदा करेगी। इसके लिए आप लोग 50 ग्राम सोंठ, 50 ग्राम काली मिर्च और 50 ग्राम पीपली, ये तीनों को एक संग मिलाकर एक कंटेनर में रख लीजिए और 2 चुटकी, अगर लीवर की समस्या है तो 2 चुटकी छाछ में मिलाकर उसको खाने के बाद पीजिए। देखिएगा कि आपको लीवर की समस्या जो है वो उसमें काफ़ी फ़ायदा मिलेगी। दूसरा, अगर आपको कफ़ बलगम हो रही है या बलगम कफ़ जम गई है तो उसके लिए आप 2 चुटकी पाउडर लीजिए और मधु के साथ या घी के साथ दिन में 2 बार उसका प्रयोग कीजिएगा। देखिएगा वो कफ़ काफ़ी आसानी से निकल जाएगी और जो तकलीफ़ें हो रही है उसमें भी राहत मिलेगी। तीसरा, 2 चुटकी 1 गिलास पानी में उसको मिलाकर पीजिए। अगर आपको खाने के बाद बदहज़मी लगती है या हज़म नहीं होती है तो देखिए कि हज़म भी होगी, आपको गैस की समस्या जो हो रही है वो भी कमेगी। आप ये 3 का मिला हुआ एक सिंगल फार्मूला आपको 3 चीज़ में काफ़ी फ़ायदा मिलेगी। आप इसका प्रयोग कीजिए और बताइए कैसा आपका इसका प्रयोग करने के बाद कैसा आपको फ़ायदा मिल रही है।